मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, या अल्लाह हमें कैसे पता चलेगा कि तू नाराज है? कोई कम्युनिकेशन तो है नहीं, तो कैसे पता चलेगा तू नाराज है? तो अल्लाह ने कहा उम्तिर अलैहिम हिब्बाना हसादिहिम व अमनहु हिब्बाना ज़रअहिम। मूसा पहली निशानी मेरी नाराजगी की, बारिशें बेवक्त होंगी, मौके पे नहीं करूंगा, बेमौका करूंगा। أرضي واسعة فإياي فاعبدون।